भाई ये चिकन gyro भी मंगवाया भाई हमने. So I ordered this is a mushroom burger. Why is here man? See, Assalamu alaikum viewers. Pop Top Burgers and Gyros. बारिश का मौसम है भाई, बड़ा खूबसूरत किस्म का बारिश का मौसम हुआ है और हम लोगों ने प्लान किया कि भाई कहीं भी आके बर्गर्स वगैरह खाते हैं, थोड़ा सा चेंज होगा, जायरो खाते हैं. तो हम लोग जो है फाइनली पॉप टॉप बर्गर्स एंड जायरोस पे आए हैं. ठीक है, अब इसको ट्राई करते हैं, देखते हैं कैसा है. इंशाल्लाह ताला अच्छा ही होगा. एंट्री पे स्पेशलिटी बर्गर लगा हुआ है इन लोगों का और ये इनकी है और ये जो है शुगरलैंड में है, ये स्वीट वाटर बुलेवर्ड पे. Well, ambience is beautiful actually. Okay guys, alhamdulillah, we actually ordered 6 different things. One of the burger is Big Boba. Big Boba have beef patty in there, beef bacon, American cheese, Philly steak, grilled onion, Swiss cheese, shredded lettuce, tomatoes, pickles, special sauce, and topped with one thick onion ring. So it's a huge burger. It's a big burger. So I'm waiting for it. Once it will come, I will show you how it looks. Okay, another burger we ordered is a Raz burger. डिटेल्स जो है इसके अंदर आपको नजर आ रही हैं, यहाँ पर नजर आ रही है रैज बर्गर कहाँ पर है भाई. दिस इज द रैज बर्गर एंड वन इज अ मशरूम एंड मोर बर्गर एंड वन इज अ चिली मैक बर्गर. उसके साथ उसके बाद हमने बिग बोबा एंड फ्रेंच फ्राइज भी मंगवाए हैं साथ. अच्छा, 2 ड्रिंक्स हमने ऑर्डर किए हैं. वन इज अ मिंट मॉकटेल एंड मिल्क शेक. And another thing is the chicken gyro platter we ordered as well. Okay, so उसका जो total जो bill आप देख रहे हैं वो बना है 91.49, tax is 755, so all together with a tip is $113. ये जो है यहाँ पर अगर आप देखा जाए ना तो ये बर्गर यहाँ पर ये जगह सस्ती है. People say it is a little bit cheaper. Because right now things are very expensive. These kind of burgers are, you know, $15, $16, $17, you know, on some places. It's pretty expensive everywhere. भाई ये तो आ गया मिंट मॉकटेल आ गया हमारे पास. ट्राई करिए. बहुत रिफ्रेशिंग है. मिंट डला हुआ है. आई थिंक साथ जो है ना स्प्राइट है ना इसके अंदर. मेरा ख्याल है, मेरा ख्याल है कि इसमें स्प्राइट है. ये लेमनेड डला हुआ है इसके अंदर. मिठास थोड़ी सी ज़्यादा है, अदरवाइज रिफ्रेशिंग बहुत है क्योंकि मिंट का जो टेस्ट आ रहा है बहुत ही ज़बरदस्त आ रहा है. हमने ये रूट बियर भी मंगवाई. रूट बियर जो थी इसका टेस्ट बड़ा वियर्ड सा है. वनीला शेक भी है भाई, बड़ा डेंजरस किस्म का है लेकिन ट्राई कर लेते हैं. मुझे लग रहा है मैं आइसक्रीम पी रहा हूँ और ये बिल्कुल टेस्ट का जो है ना बिल्कुल जिस तरह से मैकडोनल्ड का शेक होता है ना उसका बिल्कुल वैसे ही टेस्ट है. Okay, so I ordered this is a mushroom burger but with grilled chicken. Grilled chicken के साथ मैंने इसको ऑर्डर किया. Okay, so it's kind of a little bit different, but it looks cool. Let's try that.
आई थिंक इट्स अ गुड बर्गर। मुझे पसंद आएगा अभी इसका जो मशरूम के साथ चिकन का और साथ अनियंस के साथ जो टेस्ट आ रहा है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आ रहा है। इट्स लाइक वेरी गुड, काफ़ी इट्स लाइक वेरी जूसी बर्गर। आई लव द टेस्ट। ऑल्दो द बर्गर की जो बन है ना इट्स नॉट दैट बिग, बट आई थिंक इट्स अ डिसेंट साइज प्री फैट बर्गर। नाइस। बिग बाबा इज हियर मैन, सी इट्स सो बिग। ऊपर जो है ये अनियन रिंग है, ठीक है, और ये बर्गर इसके अंदर जो है आपकी बेकन डला हुआ है, इसमें बीफ डला हुआ है, पैटी की बीफ का पैटी भी है, तो इट्स अ लॉट ऑफ थिंग्स, ठीक है। इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा है। इसको मैं प्रेस कर रहा हूँ, प्रेस करके चेक करता हूँ कैसा खा के ना। तो बिग बाबा बर्गर बहुत मजे का है। मतलब लाइक इसके जूसेस जो है ना टर्की के, बीफ के, बेकन का सब मुंह में मेल्ट हो रहा है कि आहा हा, बहुत मजे का है। वेरी वेरी गुड बर्गर। मुझे 2 बर्गर ट्राई किए, दोनों बहुत ही मजे का है। वेरी गुड भाई। दिस इज अ 411 बर्गर। इट हैज बीफ पैटी, onion rings in there, cheese और with sweet potatoes। मुझे भी बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। इसका सॉस डली हुई है, आई थिंक बफलो सॉस है। बारबेक्यू सॉस। आई लव द बर्गर। मैंने 3 बर्गर ट्राई किए हैं, ऑल 3 आर ग्रेट बर्गर। आई लव इट। ये बर्गर है आपका चिली मैक बर्गर। ये भी इसके अंदर बीफ डला हुआ है और साथ मैक्रोनीज डली हैं इसमें। नॉट बैड। इनके बर्गर वगैरह अच्छे हैं। मतलब जो है ना, मेरे ख्याल से इट्स अ रिकमेंडेड प्लेस, यहाँ पर हमें आना चाहिए। चिकन gyro भी मंगवाया अभी हमने यहाँ पर। लेट्स ट्राई दैट भाई। बाउल के अंदर आया समझ नॉट बैड। ये भी मजे का है। सैलड है, चिकन है, उसके ऊपर सॉस डाला हुआ है और चावल में फ्लेवर काफ़ी है। आई लाइक दैट। जनाब, दिस इज द लास्ट बट नॉट द लीस्ट रैस बर्गर विद द चिकन। एक्चुअली वी ऑर्डर विद द चिकन। इसमें इस jalapeno इन देयर, चीज डली हुई है एंड देन रास्पबेरी सॉस लग रही है इसके अंदर। लेट्स ट्राई दैट ओके विद द लेटस। इसके अंदर जो है ना क्रीम चीज डली हुई है, उससे जो टेस्ट आ रहा है ना आपका रैस सॉस है, रास्पबेरी सॉस जबरदस्त आ रहा है। वैसे यूनिक टेस्ट आ रहा है बिल्कुल। ये भी बहुत मजे का बर्गर है। इसके अंदर जो है लेटस वगैरह डली हुई है। बाकी अंदर मैंने दिखा था jalapeno रैस सॉस है और क्रीम चीज डली हुई है। इट्स वेरी गुड। अल्हम्दुलिल्लाह व्यूअर्स, वी फिनिश आवर फूड। मैं सीरियसली बता रहा हूँ कि आफ्टर लॉन्ग टाइम आई हैड वेरी गुड, वेरी वेरी टेस्टी बर्गर। और जो है मैं अब इसको कैटेगराइज करूँगा, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल इनकी एम्बियंस जो है एवरेज है, नॉट बहुत ज़बरदस्त भी नहीं है, नॉट बेकार भी है। आई थिंक इट्स वेरी प्रीटी नीट गुड एम्बियंस आई बिलीव, ठीक है। सिटिंग भी अच्छी खासी है अंदर, ठीक है। सेकेंड थिंग, इनकी सर्विस इज प्रीटी नाइस एज वेल, यू नो। जो द कुक है वो भी बाकायदा ही केम टू मी एंड साथ एक
how is everything and everything, or and the waiter came to me as well, and she was serving everything for everyone, and they are pretty nice actually. Actually friendly, very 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 friendly as well. Okay, and third is price wise, price is pretty decent I believe, because आजकल जो है शुगरलैंड में कोई चीज़ों पे और बाकी जगहों पे काफ़ी जगहों पे पैसे जो है ना प्राइसेस इतनी हाई कर दिए इन लोगों ने कि आई थिंक वी शुड नॉट गो दोज रेस्टोरेंट्स. इवन बर्गर्स जो हैं वो $17-18 के डजंट मेक सेंस फॉर मी. यहाँ पर जो है $11-12 का बर्गर था. दैट्स फाइन. आई थिंक इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए. Finally, I will tell you about the burgers. We ordered 5 burgers, 1 gyro plate, chicken gyro plate. Burgers was just amazing. Each and every burger was just off the hook. Okay, इसपे जो Big Boba was the #1 burger. It was very good burger, I believe. The second one is 411 burger. Third, I believe is a Raz burger, was really great as well, and Chili Mac burger was also very good. And then last but not the least is a mushroom burger with, usually mushroom burger is with the beef patty, but I asked for the grilled chicken, so I tried with that. It was also good. So for the burger taste, I think I would highly recommend this place. Come here and must try these burgers. I think it's 8.5 points I gonna give to this place. Gyro platter it's also very good as well. I like that. I mean, I would give 7 out of 10 on that. So again I will say, come here, enjoy the burgers, definitely here. Okay, तो अब मैं वीडियो क्लोज कर रहा हूँ. प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माई वीडियो if you like my video. Okay, inshallah ta'ala, see you in the next video. Allah Hafiz.